हेलो दोस्तों, मैं एलेक्स एम्पलीफायर से बात कर रहा हूँ और मेरे पास एक क्लास डी का बोर्ड है और इसमें 4 आईसी है और एक दो तो LM311 और 2 आईसी है 2153। ठीक है, ये मैंने इसको आपको क्यों बता रहा हूँ, इसको बताने के रीज़न है। आप भाई ऐसे में अटक रहे हो तो मैं आपको बता देता हूँ। एक मैंने इसको बना लिया और कंपनी के हिसाब से जो डायग्राम मिलता है मेरे को नेट पे और उसके हिसाब से मैंने बना दिया। कोई दिक्कत नहीं, चल रहा है, कोई इशू नहीं है। ठीक है, इसमें दूसरी बात क्या है कि इसकी जो हम इसको वॉल्यूम जो बढ़ाते हैं इसके एक आवाज़ अलग सी आवाज़ आती है। जो जो मैंने एक कैपेसिटर लगा रखा है ना 2153 पे, जो फर्स्ट पिन पे इसका प्लस लगेगा और माइनस पिन पे कैपेसिटर का माइनस लगेगा। ठीक है, तो ये कैपेसिटर डायग्राम में नहीं दिखा रखा है। जो नेट से जो डायग्राम लेते हैं ना आप, उसके अंदर ये कैपेसिटर लगा नहीं रखा है। तो मैंने डायग्राम के हिसाब से स्टडी कर दिया, फिर पीसीबी डिज़ाइन कर ली और उसके बाद मैंने कंपनी से बनवा लिया। अपन बनवाने के बाद मैंने चला के देखा इसको, तो इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी और ये मॉसफेट भी बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे थे और इसकी आवाज़ भी सही नहीं आ रही थी। तो मैंने टेस्ट किया, करीबन इसको 1 घंटा हो गया मेरे को। तो लास्ट में जाके मेरे को एक सॉल्यूशन मिला, तो मैंने कैपेसिटर लगा के देखा आईसी पे, तो एक आईसी की फ्रीक्वेंसी सही नहीं बन रही थी, इसलिए एक कैपेसिटर आईसी फ्रीक्वेंसी अलग सही से नहीं बना रही थी, इसलिए मॉसफेट भी हिट हो रहे थे। और मैंने एक कैपेसिटर को इस पर लगा दिया, तो इसकी क्वालिटी, साउंड क्वालिटी भी अच्छी हो गई और मॉसफेट भी बहुत मतलब गर्म हो ही नहीं रहे। मॉसफेट तो बिल्कुल कूल हो गई। ठीक है, गर्म नहीं हो रहे और अच्छा काम कर रहा है। अब तो आप भी इस चीज़ में हो तो देख लो, ये कैपेसिटर लगाने ना आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो मेरे से पीसीबी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वो मेरे डिस्क्रिप्शन में अंदर व्हाट्सअप नंबर है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, आप लोगों का, दोस्तों का ही मेरा सपोर्ट है और आप चैनल सब्सक्राइब करोगे जब भी मेरी वीडियो बनाने का अगर की इच्छा होगी। ठीक है दोस्तों, तो ये थी क्लास डी की बात। और कोई भी आप क्लास डी के अंदर, बोर्ड के अंदर कुछ मैच नहीं कर पा रहे हो और कुछ हो रहा है तो मेरे से व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो आप, तो मैं आपको जल्दी रिप्लाई दूंगा। ठीक है दोस्तों।